अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आजकल मौसम चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कोल्ड और कफ़ का मसला आ रहा है, गले ख़राब हो रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी जो आपको कोल्ड, कफ़ और सोर थ्रोट से बचाएगी। आपने क्या करना है कि 2 कप्स वाटर लेने हैं और उसे एक केटल के अंदर बॉयल कर लेना है। उसके अंदर आपने जिंजर डालना है 1 इंच और हनी डालना है हाफ़ टेबल स्पून। ब्लैक पेपर भी आपने हाफ़ टेबल स्पून डालनी है और उसे 5 टू 10 मिनट्स के लिए बॉयल करना है। ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है और इंशाल्लाह इससे आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आपको वायरल इन्फेक्शन से बचाएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब लाज़मी कर दीजिए।